एक नज्म है जिसका टाइटल है कि नादान लड़की। छुप छुप के घर से निकलती है वो नादान लड़की। छुप छुप के किसी अनजान से मिलती है वो नादान लड़की। नादान लड़की है या उसका हुस्न है, ये मोहब्बत करके भी नहीं जानती है नादान लड़की। वो ये भी नहीं जानती कि आशिक खुद गले लगाता है इस हुस्न की मौत को। नादानियत का जहर पिलाता है इस हुस्न की मौत को। इस हुस्न की मौत से ही उसे सारी दुनिया एक में नजर आती है। फिर रात भर शायरी में बैठ के लिखता है इस हुस्न की मौत को। जब वो ये कागज पढ़ती है तो अपनी सहेली को बताती है कि मेरे हुस्न का आवारा आशिक मुझ पे रोज शायरी लिखता है। वो लिखता है कि तुम्हें चांद देखने की तमन्ना है, एक आईना ला के दूं। और ये भी लिखता है कि तेरे बदन पे शावर के पानी का झरझर गिरना, तेरे मुस्कुराने से धनक का बनना, सात रंगों का हवाओं में बिखर जाना, शबनम का तेरे होंठों पे टिम टिमाना, मेरे दिल को फरेब देता है। अपनी तारीफ सुन के उसको शायरी से मुहब्बत हुई। फिर वो अपने दिल ही दिल में सोचती हुई कि अकल से लेके बेअकल तक, खुशी से लेके गम तक, सुबह से लेके शाम तक, बचपन से लेके बुढ़ापे तक हर किसी को मोहब्बत करने की खुली इजाज़त होनी चाहिए। हुस्न की मौत को गले लगाने की इजाज़त होनी चाहिए। मोहब्बत अगर गुनाह है तो गुनाह करने की इजाज़त होनी चाहिए। मोहब्बत अगर गुनाह है तो गुनाह करने की इजाज़त होनी चाहिए। अगर ये जहर है तो जहर को पीने की इजाज़त होनी चाहिए। एक बार हो, दो बार हो या तीन बार हो, इसको बार बार करने की इजाज़त होनी चाहिए। इसको बार बार करने की इजाज़त होनी चाहिए। छुप के नहीं शरेआम मिलने की इजाज़त होनी चाहिए। अगर वो कोई अनजान है तो अनजान से मिलने की इजाज़त होनी चाहिए। ये बात किसी और शायर ने सुनी तो उसने कहा कि तेरी जुल्फें संभलती नहीं है, तेरे गालों को छेड़ती, तेरे होंठ फूलों को चूमते हैं, होश खुशबू के उड़ते हैं। तेरा हुस्न और नादानी हदों में नहीं रहती, यही उलझ जाते हैं मेरे लफ्ज, मेरी उंगलियां लिख नहीं पाती। ये तारीफ सुन के उसको दूसरी मोहब्बत हुई। कई दिनों बाद वो दोनों शायर और लड़की किसी एक महफिल में इकट्ठे हुए। शायर लड़की को देख के पढ़ता हुआ कि किसी और के होंठों को चूमती है वो नादान लड़की। निशान मेरे होंठों पे पड़ते हैं नादान लड़की, यानी तू इत्र किसी और का लगाती है, उसमें खुशबू मेरी होती है नादान लड़की। छुप छुप के घर से निकलती है वो नादान लड़की। छुप छुप के किसी अनजान से मिलती है वो नादान लड़की। नादान लड़की है या उसका हुस्न है, ये मोहब्बत करके भी नहीं जानती है नादान लड़की। ये लाइनें सुन के लड़की कहने लगी कि नादान पे अगर हुस्न ना हो तो सजता नहीं है। नादान पे अगर हुस्न ना हो तो सजता नहीं है। हुस्न अगर नादान ना हो तो जचता नहीं है। हुस्न को अब समझती है वो नादान लड़की। नादानियत क्या होती है वो ये भी समझती है नादान लड़की। इतना नादान मत समझो इसको, जवान हो गई अब वो नादान लड़की।